हमारे पैरट को तो कोई भी नहीं खाना खिलाता पापा। हाँ अमल, वाकई हमारे पैरट को कोई भी खाना नहीं खिलाता। ऐसे तो हमारा पैरट भूखा मर जाएगा बेचारा। ठीक है अमल, फिर हम अपने इस पैरट को वापस कर देते हैं। बाबा ये पैरट किसको देना है? उसी दुकानदार को हम ये वापस कराएंगे पैरट जिससे लिया था अंकल से। अच्छा अमल, अब आपको मैं मायनीज़ ब्रेड खिलाता हूँ। नहीं बाबा, मुझे कुछ भी नहीं खाना, मेरी भूख नहीं लगी। अमल, आप कुछ भी नहीं खाती, कुछ तो खाया करो, सारा दिन भूखी रहती हो, मुझे आपकी बहुत टेंशन होती है। पापा मैं खा लूँगी, आप परेशान ना होए।